हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। ये मैं आज टूल बॉक्स के ऊपर वीडियो बनाने वाला हूँ, क्योंकि आप देख सकते हैं मैं सारा टूल्स अपनी गैलरी में रखता था। तो फाइनली एक टूल बॉक्स ले लिया है मैंने, तो आपको दिखाता हूँ। ये है वो टूल बॉक्स जो मैंने 600 रुपीज़ में ख़रीदा है। इसमें 5 कंपार्टमेंट है, नीचे बड़ा 4 छोटे। अभी मैं टूल्स असेंबल करता हूँ, फिर सारे टूल्स रख देता हूँ। उसके पहले ये मैंने मैट लिया है एक, ये जो सीट के ऊपर चढ़ाते हैं कवर, वो है। तो इसके साइज़ का काट लिया है मैंने। ये देखो, थोड़ा अच्छा रहेगा टूल बॉक्स से। देखो आगे इसमें फिट, ये इधर, ये इसमें बढ़िया दिखता है। तो आप टाइम लैप्स इंजॉय करो। सारे टूल्स रख दिए मैंने। ये अगर आपको चाहिए तो आप, ये टूल्स की शॉप होती है जहाँ सारे टूल्स मिलते हैं, वहाँ ये टूल बॉक्स मिल जाएगा आपको आसानी से। ये 600 का लिया था मैंने, मेटल का। प्लास्टिक का ज़्यादा कॉस्टली था, इसलिए फिर मैंने मेटल का ही ले लिया 600 रुपीज़ का। तो आपको भी चाहिए तो आप ले सकते हैं टूल्स की शॉप से, नहीं तो आप बनवा भी सकते हैं। ऐसा शीट मेटल का बनता है ये। तो बन करके दिखा देता हूँ आपको। टूल बॉक्स अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना भाई वीडियो को। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।